अगर आपके पास एक लैपटॉप या डेस्कटॉप है तो आपको एक अच्छा कीबोर्ड होना ज़रूरी है। जैसे बाज़ार में आपको 200 से 300 अंदर ही कोई ना कोई कीबोर्ड आपको मिल जाएगा, लेकिन 1 साल का अंदर अंदर ही उस कीबोर्ड में कुछ प्रॉब्लम हो जाता है। आज मैं आपको एक बजट और अच्छा क्वालिटी का कीबोर्ड अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है नीलोद पॉल और आप देख रहे हैं टेकीजी हिंदी। दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने एक कीबोर्ड आपके सामने रखा हूँ। ये मैंने अमेजोन से ऑर्डर किया है। इसका प्राइस कितना है वो आपको मैं बताऊँगा। तो देखिए ये डेल का एक मल्टीमीडिया कीबोर्ड है और ये USB कनेक्टर टाइप है और इसका प्राइस मुझे 539 रुपये पड़ा है। और इसका जो मॉडल नंबर है वो आपको मैंने यहाँ पे शो कराता हूँ। देखिए इसका जो मॉडल नंबर है KB260। दोस्तों इस कीबोर्ड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर बाय कर सकते हैं। तो चलिए इसको मैंने खोलता हूँ। दोस्तों यहाँ पे जो कीबोर्ड आप देख पा रहे हैं, ये कीबोर्ड मैंने अमेजोन से ऑर्डर किया हूँ और इस तरह पैक करके इन्होंने भेजा है। यहाँ से बाहर में कोई ऐसा अमेजोन का पेपर नहीं है, इस तरह ही उन्होंने भेजा है। तो देखिए यहाँ पे इसका डिटेल्स दिया हुआ है। ये मैंने अमेजोन से लिया है। यहाँ पे सिर्फ एक अमेजोन का एक छोटा सा कागज़ का टुकड़ा उन्होंने भेजा है। देखिए ये डेल का जो कीबोर्ड का बॉक्स है, इसका अंदर भी एक बॉक्स दिया है। तो इसको मैंने यहाँ से खोलता हूँ और ये है डेल का कीबोर्ड। आप देख पा रहे हैं ये मल्टीमीडिया कीबोर्ड है, मैं आपको दिखाऊंगा। उससे पहले इसका अंदर जो एक यूज़र मेनू है ना वो भी आपको दिखाऊंगा। देखिए इस तरह यूज़र मेनू मिलता है। उसके बाद ये कीबोर्ड है और इसको थोड़ा साइड में रखता हूँ, इसका ऊपर इसको रखता हूँ। मल्टीमीडिया की दिया हुआ है और इसका जो क्वालिटी है ये क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे इस तरह की आपको मिल जाएगा। यहाँ पे जो USB केबल है, इस केबल का भी क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। आप इसको अगर यूज करेंगे तब भी आपको पता चलेगा। ये जो कीबोर्ड है सही से बहुत ही अच्छा क्वालिटी का कीबोर्ड है। जो की का सॉफ्टनेस है ये बहुत ही अच्छा है। अगर आपको कीबोर्ड या माउस लेना है तो ज़रूर डेल कंपनी का या लॉजिटेक कंपनी का लीजिए, क्योंकि उसका क्वालिटी अच्छा है और बहुत दिन ये लॉजिटेक या डेल का जो माउस कीबोर्ड है वो चलता है। ये की कितना सॉफ्ट है और यहाँ पे मल्टीमीडिया की भी दिया हुआ है। तो दोस्तों इसका जो वायर का लेंथ है ये 5 से 6 फुट हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको भी इस तरह एक क्वालिटी कीबोर्ड लेना है तो ज़रूर इस तरह कीबोर्ड चूज़ कीजिए। या तो डेल लीजिए और या तो लॉजिटेक लीजिए। लॉजिटेक मैंने इसलिए नहीं लिया क्योंकि उसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा है और डेल का प्राइस उतना ज़्यादा नहीं है और इसका क्वालिटी भी उतना ही अच्छा है। डिस्क्रिप्शन में आपको अमेजोन का लिंक मिलेगा। अगर आप उस लिंक में जाकर बाय करते हैं तो मुझे भी कुछ फ़ायदा होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों, फिर से मुलाकात होगा इस तरह एक नए वीडियो में।